सनसनी वेव पावर ने समुद्री लहरों की ताकत से बिजली पैदा करने वाली जदीद टरबाइन इजाद कर ली है, जो सिर्फ 20 मीटर गहरे पानी में भी नस्ब की जा सकती है। टरबाइन समुद्र की लहरों के दबाव से ऊपर नीचे हरकत करती है और इस हरकत से अंदर नस्ब जनरेटर बिजली पैदा करता है। माहिरीन के मुताबिक अगर पाकिस्तान के 1046 किलोमीटर तवील साहिली इलाके में ऐसे जेरे समुंदर टरबाइनों का जाल बिछा दिया जाए तो मुल्क के लिए 40 से 50 हजार मेगावाट तक साफ, सस्ती और माहौल दोस्त बिजली आसानी पैदा की जा सकती है। इस अमल में ना गैस दरकार होगी, ना कोयला और ना ही डीजल, जिससे तवानाई के अखराजात में नुमाया कमी आएगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक हॉलैंड के साहिल पर जल्द ही ये टरबाइन मुकम्मल सलाहियत के साथ बिजली पैदा करना शुरू कर देंगी, जो साहिली तवानाई के शोबे में एक नई पेशरफ्त साबित हो सकती है।